हेलो फ्रेंड्स, आई एम अंकित भट्ट। स्वागत है आपका उत्तराखंड ऑनलाइन एजुकेशन हब में। तो गाइज, केमिस्ट्री में आज हम पढ़ेंगे रेडियो एक्टिविटी के बारे में, मतलब रेडियो सक्रियता। ठीक है, सबसे पहले जानेंगे रेडियो सक्रियता होती क्या है, अल्फ़ा बीटा और गामा रेडियो एक्टिविटी क्या है। ठीक है, उसके बाद हम जाएंगे अपने एमसीक्यू सीरीज पे। तो गाइज, सबसे पहले बात आती है कि रेडियो एक्टिविता होती क्या है। ठीक है, रेडियो एक्टिविता होती क्या है। तो देखिए, हमारे पृथ्वी में कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो स्वतः ही क्या करते हैं, कुछ किरणों का उत्सर्जन करते रहते हैं। मतलब अगर आप उनको फ्रीली रख देंगे कहीं पर, ठीक है, तो वो क्या करेंगे, उनसे कुछ किरणें क्या होती रहेंगी, उत्सर्जित होती रहेंगी। उसी को आपने पढ़ा होगा, अल्फा बीटा और गामा। इस टाइप की ये तीन किरणें, अल्फा किरणें, बीटा किरणें और गामा किरणें क्या होती हैं, उत्सर्जित होते रहती हैं। इसी घटना को, ठीक है, किसी पदार्थ से स्वतः ही अल्फा बीटा और गामा किरणों का उत्सर्जन क्या कहलाता है, आपका रेडियो एक्टिविता कहलाता है। और ये जो किरणें होती है, अल्फा किरणें, बीटा किरणें और गामा किरणें, ये क्या कहलाती है, रेडियो एक्टिव किरणें कहलाती है। तो गाइज, इतना समझ गए होगे आप, ऐसे तत्व जिनको अगर पृथ्वी में फ्रीली छोड़ दिया जाए तो उनसे क्या होता रहता है, अल्फा बीटा और गामा किरणों का उत्सर्जन होता है। इस घटना को हम रेडियो एक्टिविता कहते हैं। दूसरी बात क्या आएगी गाइज, कि ये जो रेडियो एक्टिविता थी, इसकी खोज किसके द्वारा की गई। तो याद रखिएगा, हेनरी बैकुरल। ठीक है, हेनरी बैकुरल के द्वारा क्या की गई थी, इसकी खोज की गई थी। कब की गई थी गाइज, अगर ये पूछे तो इसकी खोज जो की गई थी 1896 में। ठीक है, फ्रांस के वैज्ञानिक थे कौन, हेनरी बैकुरल। उन्होंने 1896 में इस रेडियो एक्टिविता की खोज की। उसके बाद क्या होता है गाइज, हमारी मैडम क्यूरी और सिम्ट आते हैं। और उन्होंने क्या, जो गाइज 1896 में हमारे हेनरी बैकुरल ने किया था, उन्होंने क्या किया था, यूरेनियम में देखा था ये गुण। ठीक है, उन्होंने क्या किया कि यूरेनियम के पास एक काला क्या था, कागज़ था, और वो कागज़ से लपेटा हुआ था यूरेनियम। तो वो देखते हैं कि जो फोटोग्राफिक प्लेट है वो क्या हो जाती है, काली हो जाती है। तो वहाँ से उन्होंने निकाला। उसके बाद हमारी आई मैडम क्यूरी। ठीक है, और मैडम क्यूरी ने किस पे देखा, यही गुण सेम पाया उन्होंने, थोरियम पर पाया। ठीक है, थोरियम पर। तो याद रखिएगा, अगर यूरेनियम में पूछे तो आएगा हेनरी बैकुरल का नाम। अगर थोरियम में पूछे कि थोरियम में विघटन किसने सर्वप्रथम देखा, तो मैडम क्यूरी ने देखा। और उसके पश्चात उन्होंने क्या किया, पोलोनियम नामक रेडियो एक्टिव तत्व की खोज की। पोलोनियम नामक रेडियो एक्टिव तत्व की क्या की थी गाइज, खोज की थी। तो पहला तो यहीं पे एग्जाम में आपका क्वेश्चन बन जाएगा कि पोलोनियम क्या है, एक रेडियो एक्टिव तत्व है जिसकी खोज किसके द्वारा की गई थी, मैडम क्यूरी के द्वारा की गई थी। अगर गाइज अभी वर्तमान में मैं बात करूं तो हमारे पास 40 एलिमेंट्स हैं। ठीक है, 40 ऐसे तत्व हैं जो कि हमारे क्या हैं, कृत्रिम रेडियो एक्टिव तत्व हैं। कृत्रिम मतलब नेचुरल। ठीक है, जो हमें क्या है, पृथ्वी से मिले हुए हैं। तो ये 40 टोटल हैं। पोलोनियम की खोज किसने की, हमारी मैडम क्यूरी ने की। फिर गाइज 1902 में, ठीक है, 1902 में क्या होता है, रदरफोर्ड जी आते हैं और वो क्या करते हैं, अल्फा बीटा और गामा किरणों की क्या करते हैं, खोज करते हैं। ठीक है, वो ये उत्सर्जन होता है, ये तो सबने बता दिया था, मैडम क्यूरी ने भी बता दिया था और हमारे हेनरी बैकुरल ने भी बता दिया था। बट अगर उनसे जो रेज निकल रही हैं, वो रेज क्या है, अल्फा बीटा और गामा है, इसके बारे में किसके द्वारा बताया गया, रदरफोर्ड के द्वारा बताया गया। कब बताया गया, 1902 में। तो आप गाइड चलते हैं कि ये अल्फा क्या है, रेज क्या है, बीटा रेज क्या है और गामा रेज क्या होती है। तो गाइज पहले बात करते हैं अल्फा रेज के बारे में। ठीक है, अल्फा किरणों के बारे में। तो गाइज जो हमारी अल्फा किरणें होती है, पहला पॉइंट क्या हो गया, ये होती है पॉजिटिव आवेश वाली। कैसी होती हैं ये, धनावेशित होती हैं। 2 इकाई धनावेश होता है इनमें, +2 बनाती हैं। ठीक है, अब +2 हैं तो आप ये बोल सकते हो He+2 आयन। ठीक है, हीलियम+2 आयन जो है वो क्या होता है, आपकी अल्फा किरणें होती हैं। अब देखिए, +2 का मतलब क्या है, इसने 2 इलेक्ट्रॉन्स त्याग दिए हैं। यही तो हुआ, मैंने बताया था पिछली वीडियो में आपको। प्लस का मतलब क्या होता है गाइज, जब क्या करता है, कोई इलेक्ट्रॉन्स को त्याग देता है, दान दे देता है, तो तब प्लस आता है। जो इलेक्ट्रॉन को लेता है उस पर क्या आता है गाइज, नेगेटिव आ जाता है। अगर आप द्रव्यमान की बात करें, इसके मास की, तो अल्फा किरणों का जो द्रव्यमान होता है वो हाइड्रोजन का 4 गुना होता है। हाइड्रोजन के मास का कितना होता है, 4 गुना। ठीक है, पहली बात ये हो गई। दूसरी बात करूँ गाइज, तो ये क्या होती हैं, अगर आप इन किरणों को विद्युत चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं तो ऋणावेशित प्लेट की तरफ आकर्षित हो जाती हैं। देखिए, अगर विद्युत चुंबकीय क्षेत्र की बात करो, हमारे पास की कोई प्लेट है, यहाँ पॉजिटिव है, यहाँ क्या है, नेगेटिव है। अगर आप अल्फा किरणों को लाएंगे इसके अंतर्गत, तो ये कहाँ की ओर अट्रैक्टिव होंगी, नेगेटिव प्लेट की ओर क्या हो जाती है, मुड़ जाती हैं। ठीक है, अगर बात करें इनके वेग की गाइज, स्पीड की, तो याद रखिएगा जो इनकी स्पीड होती है वो 2.3
इंटू 10⁹ सेंटीमीटर पर सेकंड होती है। मतलब जो हमारा प्रकाश का वेग है उसका 1/10 होता है। ठीक है, जितनी स्पीड ऑफ लाइट जो होती है उसकी 1/10 होती है। तो गाइज हमने जैसे कि देखा इनका जो द्रव्यमान होता है, मास जो होता है वो हाइड्रोजन के मास का 4 टाइम्स है। ठीक है, तो उसकी वजह से इनकी गतिज ऊर्जा क्या होती है, ज़्यादा होती है। काइनेटिक एनर्जी की अगर बात करूँ तो अल्फा कणों की काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, मोर होती है। ठीक है, अल्फा बीटा और गामा तीनों की अगर बात करोगे, क्यों, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला मैंने आपको बताया है, होता है 12mv²। तो आप देख सकते हैं मास अगर ज़्यादा है तो काइनेटिक एनर्जी भी क्या हो जाएगी गाइज, ज़्यादा हो जाएगी। उसके बाद बात करते हैं इनकी भेदन क्षमता की। ठीक है, भेदन क्षमता, भेदन क्षमता का मतलब क्या होता है गाइज, अगर आप इन रेज को कहीं पे डालते हैं, सपोज दैट ये मेरा एल्यूमिनियम है, क्या है, आयरन की कोई सीट है, मैंने यहाँ पर क्या की, अल्फा बीटा और गामा की बॉम्बार्डिंग की, तो डाला, तो कौन इजीली इसको पार करके चले जाएंगे, वो इनकी क्या होती है, भेदन क्षमता होती है। तो याद रखिएगा अल्फा कणों की जो भेदन क्षमता होती है वो सबसे कम होती है, भेदन क्षमता सबसे कम होती है, और जो गामा किरणें होती हैं उनकी क्या होती है, सबसे ज़्यादा। अभी आगे बताऊंगा मैं। ठीक है, तो गाइज ये हो गया, इतना हो गया हमारा अल्फा किरणों के बारे में। अब पढ़ते हैं, थोड़ा हम जानकारी लेते हैं बीटा किरणों के बारे में। गाइज अगर बीटा किरणों की बात करें तो देखिए जो बीटा रेज होती हैं, सबसे पहले इन पर आवेश कैसा होता है, तो इन पर जो आवेश होता है वो नेगेटिव होता है। अल्फा पर कैसा होता है, पॉजिटिव, और बीटा पर कैसा होता है, नेगेटिव होता है। ठीक है, दूसरा अगर मैं इनकी भेदन क्षमता की बात करूँ तो इनकी भेदन क्षमता क्या होती है, हमारी जो अल्फा किरण है उससे ज़्यादा होती है। और कितनी ज़्यादा होती है, 100 गुना अधिक होती है। तो आप समझ सकते हैं कि कितनी ज़्यादा है इसकी भेदन क्षमता। ठीक है, अल्फा के कंपैरिजन में कितनी ज़्यादा है, 100 टाइम्स ज़्यादा। उसके बाद अगर मैं गाइज इसकी वेग की बात करूँ या स्पीड की बात करूँ तो ये लगभग इक्वल होती है स्पीड ऑफ लाइट के। ठीक है, स्पीड ऑफ लाइट के ही हमारे क्या होती है, बराबर होती है। और ये क्या कर सकती है, गैसों को आयनित कर सकती है। इसका इंपॉर्टेंट फीचर क्या है, गैसों को आयनित कर सकती है। कौन आयनित कर सकती है गाइज, बीटा रेज। तो इतनी हो गई हमारी जानकारी किसके बारे में, बीटा रेज के बारे में। ठीक है, एक आवेश याद रखिएगा नेगेटिव होता है, भेदन क्षमता अल्फा से 100 गुना होती है, स्पीड ऑफ लाइट के बराबर इनकी स्पीड होती है, और इनमें कैसा गुण पाया जाता है, गैसों को आयनित करने का गुण पाया जाता है। तो गाइज अगर हम बात करें अपनी किसकी, गामा किरणों की, तो देखिए जो गामा रेज होती हैं, सबसे पहले तो बात आएगी क्या, ये कैसी किरणें हैं, तो ये विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं, विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं। मतलब इनकी तरंग दैर्ध्य लैम्डा जिसे आप कहते हैं वो क्या होती है, सबसे कम होती है, पहली बात। दूसरा ये क्या होते हैं गाइज, आवेश रहित होते हैं। मतलब इनमें कोई भी चार्ज पार्टिकल नहीं पाया जाता है, ना तो पॉजिटिव चार्ज है ना ही नेगेटिव। जैसे हमने अल्फा में पढ़ा था पॉजिटिव है, बीटा नेगेटिव था, और जो गामा होता है वो क्या होता है, न्यूट्रल होता है, इसमें कोई भी आवेश नहीं होता है। मतलब आप इसे अगर विद्युत क्षेत्र या चुंबकीय क्षेत्र में रखोगे तो इसमें कोई भी विक्षेपण नहीं होगा। दूसरी अगर बात करूँ इनकी जो भेदन क्षमता होती है वो क्या होती है, सबसे ज़्यादा होती है। अल्फा बीटा और गामा में सबसे ज़्यादा भेदन क्षमता किसकी होती है, गामा रेज की होती है। अगर आप स्पीड की बात करते हो तो स्पीड ऑफ लाइट के ही क्या होती है, इक्वल। ठीक है, प्रकाश के वेग के बराबर इसकी भी क्या होती है, स्पीड होती है। तो गाइज इतना हो गया हमारी बेसिक थ्योरी जो हमें पता होनी चाहिए। अब चलते हैं इसके क्वेश्चंस पे। ये देखिए गाइज आप यहाँ से भी समझ सकते हैं, इसमें मैंने समझाया, देखिए पार्टिकल, आइसोटोप, उसके बाद रेडियो एक्टिव जब डिके होगा। ठीक है, कोई हमने क्या रखा, एलिमेंट रख दिया, उसमें रेडियो एक्टिव क्या होगा, डिके होगा, तो वो 3 तरीके से डिके होगा उसमें। कैसे, एक क्या होगा, जब उसमें हीलियम न्यूक्लियस हो, ठीक है, इलेक्ट्रॉन का डिके हो, और किसका हो जाएगा आपका, फोटोन। तो आप देख सकते हैं जब भी हीलियम न्यूक्लियस होगा तो अल्फा, मैंने अभी बताया आपको, अल्फा पार्टिकल क्या होता है, He+2 आयन भी कहते हैं इसे, पॉजिटिव, इसमें क्या होता है, आवेश। जब आप किसकी बात करते हैं, बीटा की, तो बीटा क्या होता है, नेगेटिव आवेश होता है, तो इलेक्ट्रॉन की बात करेंगे। उसके बाद अगर गामा की करते हैं तो गामा क्या होते हैं, फोटोन होते हैं। ठीक है, और फोटोन मैंने बताया था आपको क्या होता है, इन पे अपना कोई भी द्रव्यमान या मास नहीं होता है। तो ये 3 हो गए आपके। तो चलते हैं हमारी MCQs पे। तो गाइस पहला क्वेश्चन है, रेडियो सक्रियता की खोज किसने की थी। तो अभी अभी मैंने बताया आपको, रेडियो सक्रियता की खोज किसके द्वारा की गई थी, हेनरी बेकरल के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी गाइस क्या हो जाएगा आपका, राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो सक्रियता किसका गुण है, इलेक्ट्रॉन का, प्रोटॉन का, न्यूट्रॉन का, या नाभिक का। तो गाइज मैंने क्या बोला आपसे, कोई भी एलिमेंट है तो उसके नाभिक से क्या निकलती है, अल्फा रेज निकलती हैं, बीटा रेज निकलती हैं, और गामा रेज निकलती हैं। तो ये किसका गुण है, एक न्यूक्लियस का गुण है, नाभिक का क्या हो गया, गुण। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका गाइज, डी हो जाएगा, नाभिक का। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। गाइज अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़
वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो सक्रिय परिवर्तन में भाग लेता है परमाणु के संयोजी इलेक्ट्रॉन, परमाणु के कोर इलेक्ट्रॉन, परमाणु का नाभिक या इनमें से कोई नहीं। तो गाइज बता रहा है, आपको बताना है कि जो रेडियो एक्टिव चेंज होता है उसमें कौन पार्टिसिपेट करता है। तो कौन पार्टिसिपेट करता है गाइज? न्यूक्लियस करता है, ठीक है। नाभिक के कारण ही हमारा क्या होता है? अल्फा बीटा और गामा का उत्सर्जन होता है। चलते हैं नेक्स्ट पे। किसी परमाणु के स्थायी नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या होती है। अगर कोई स्थायी नाभिक है गाइज तो उसमें प्रोटॉनों की संख्या किसके इक्वल होती है, हमको ये बताना है। तो गाइज जो प्रोटॉन की संख्या होती है वो न्यूट्रॉन की संख्या से क्या होगी? कम होगी। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? बी आपका राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। रेडियोधर्मिता की यूनिट क्या है? आपको बतानी है। व्हाट इज द यूनिट ऑफ रेडियो एक्टिविटी? एंगस्ट्रॉन्ग नहीं हो सकती, क्यों? क्योंकि एंगस्ट्रॉन्ग किसकी होती है गाइज? लैम्डा की, तरंगदैर्ध्य की। कैंडिला नहीं, फर्मी भी नहीं, क्यूरी। क्यूरी आपका क्या हो जाएगा गाइज? राइट हो जाएगा। मैंने बताया था आपको, बेकरल ने की थी। उसके बाद क्या आए थे? थोरियम परमाणु पर देखा गया था, किसके द्वारा? मैडम क्यूरी के द्वारा। तो उन्हीं के पर क्या पड़ गई? इसकी इकाई क्यूरी पड़ गई। 3 यूनिट है गाइज रेडियोधर्मिता की, याद रखिएगा। क्यूरी हो गई, बेकरल हो गई और रदरफोर्ड, ठीक है। इन तीनों नाम से, तीनों में से कोई भी आता है तो आपका आंसर वो हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। रेडियोधर्मी तत्व किसका उत्सर्जन करते हैं? पराबैंगनी किरणों का, अल्फा बीटा तथा गामा विकिरण का, रेडियो तरंगों का या अवरक्त तरंगों का। तो गाइज जो हमारे क्या होते हैं रेडियोधर्मी तत्व होते हैं वो किसका उत्सर्जन करते हैं? अल्फा बीटा और गामा रेज का। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी आपका राइट। नेक्स्ट है, अल्फा और बीटा किरणों की खोज किसने की? डाल्टन, रॉन्टजन, रदरफोर्ड या फिर विलाई। तो गाइज ये किसके द्वारा की गई थी? रदरफोर्ड के द्वारा 1902 में की थी, ठीक है। उन्होंने क्या किया था? लेड का यूज किया था, शीशे का। उससे उन्होंने देखा कि जो हमारा नाभिक है उससे क्या निकलते हैं? अल्फा बीटा और गामा रेज उत्सर्जित होती हैं। तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। गाइज इसी के साथ हमारी साथ में फिजिक्स और उत्तराखंड और हिस्ट्री की सीरीज चल रही है। तो अगर आपने नहीं देखी है तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके देख सकते हैं। अगर आपको व्हाट्सएप पे नोट्स चाहिए तो व्हाट्सएप ग्रुप भी है, आप नीचे कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, वहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। किस वैज्ञानिक ने गामा किरणों की खोज की? विलर, रदरफोर्ड, रॉन्टजन या डाल्टन। तो गाइज चाहे अल्फा की बात आए, ठीक है, चाहे बीटा की बात आए या फिर गामा की बात आए, तो तीनों का आंसर क्या हो जाएगा आपका? रदरफोर्ड आपका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी विल बी योर राइट आंसर। निम्न में से रेडियो सक्रिय किरण हीलियम नाभिक के समकक्ष होता है? अल्फा किरण, बीटा किरण, गामा किरण या इनमें से कोई। तो गाइज जो हमारा हीलियम नाभिक के समकक्ष होता है रेडियो सक्रिय, वो कौन सा होता है आपका? अल्फा किरण, ठीक है। आपको बताया था मैंने, हमारी क्या होते हैं? अल्फा जो होता है वो हीलियम +2 आयन होता है, यही होता है। तो हीलियम के समकक्ष कौन हो जाएगा आपका? अल्फा रेज हो जाएंगी। चलते नेक्स्ट पे। अल्फा किरणें हैं H पॉजिटिव आयन, He+2 आयन, इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन। तो गाइज अल्फा किरणें क्या होती है हमें पता है? He+2 आयन। ऑप्शन नंबर बी विल बी योर राइट आंसर। अल्फा किरणों पर उपस्थित आवेश है 2 इकाई धनावेश, इकाई ऋणावेश, इकाई धनावेश या इनमें से कोई नहीं। मतलब आपसे पूछ रहा है जो अल्फा रेज होती हैं वो किसके इक्विवेलेंट है? तो किसके इक्विवेलेंट होती हैं? He+2। तो देखिए कितने पॉजिटिव चार्ज हैं? 2 पॉजिटिव चार्ज है ना, 2 धनावेश हैं। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा गाइज? 2 इकाई धनावेश। ऑप्शन नंबर ए विल बी योर राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बीटा किरणें बनी होती हैं धनावेशित कणों से, ऋणावेशित कणों से, उदासीन कणों से, इनमें से कोई नहीं। तो गाइज जो हमारी बीटा रेज होती हैं वो क्या होती हैं? आपकी नेगेटिव रेज होती हैं। तो किससे बनी होंगी? ये ऋण आवेशित कणों से। नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्न में से किसके उत्सर्जन से संभारिक का निर्माण होता है? संभारिक मतलब गाइज आइसोबार्स हो गया। सबसे पहले समझिए कि आइसोबार्स क्या होते हैं, ठीक है। ऐसे तत्व जिनका परमाणु भार जो होता है वो क्या होगा? समान होगा, लेकिन परमाणु क्रमांक जो है वो क्या होगा? डिफरेंट होगा, भिन्न होगा, ठीक है। परमाणु क्रमांक को गाइज जो इंग्लिश वाले हैं इसे कहते हैं एटॉमिक नंबर, और परमाणु भार को कहा जाता है एटॉमिक मास नंबर, ठीक है। मतलब ऐसे एलिमेंट जिनका मास नंबर तो सेम हो, समभारिक। आप देखो ऐसे समझ सकते हो हिंदी में, समभारिक मतलब समान भार, जिनका भार समान होगा वो संभारिक या आइसोबार कहलाते हैं। तो हमसे क्या पूछ रहा? उत्सर्जन से संभारिक का निर्माण होता है अल्फा किरणों से, बीटा किरणों से, गामा किरणों से या एक्स किरणों से। तो गाइज याद रखिएगा जो बीटा किरणों से होता है अगर इनका उत्सर्जन होता है तो हमारे संभारिक का क्या हो जाता है? निर्माण होता है, मतलब आइसोबार का निर्माण होता है। ऑप्शन नंबर बी विल बी योर राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्न में से किसके उत्सर्जन से
किसी तत्व का परमाणु क्रमांक 1 बढ़ता है, अल्फा कण, बीटा कण, प्रोटॉन या फिर न्यूट्रॉन। तो गाइज देखिए समझते हैं, जब कोई हमारा क्या होगा उत्सर्जन होगा, देखिए 3 टाइप से उत्सर्जन हो सकता है ना, या तो अल्फा का होगा या बीटा का होगा या फिर क्या होगा गामा का। अब जो अल्फा होता है वो होता है He+2 और प्लस का मतलब मैंने आपको बताया है कि किसी भी इलेक्ट्रॉन को क्या, इलेक्ट्रॉन का उससे चला जाना। अब जब इलेक्ट्रॉन जाएगा तो परमाणु क्रमांक में क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी ना, क्यों, क्योंकि इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएंगे उससे चले जाएंगे। ठीक है, इलेक्ट्रॉन जाएंगे तो क्या होंगे, परमाणु क्रमांक में कमी आएगी, इलेक्ट्रॉन में कमी आ गई। अब जब बीटा की बात करूँ गाइस, तो बीटा क्या होता है, ऋणावेशित हो जाता है। और अगर ऋणावेशित का मतलब क्या है, उसमें एक इलेक्ट्रॉन की क्या हो चुकी है, अधिकता हो चुकी है। और अगर एक इलेक्ट्रॉन आ गया तो उसके परमाणु क्रमांक में क्या हो जाएगी, वृद्धि हो जाएगी। कितने की वृद्धि हो जाएगी, 1 की वृद्धि हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, राइट। अगर गामा की बात करूँ तो गामा रेज तो हमारे क्या होती हैं, फोटोन होती हैं। ठीक है, उसमें तो कोई आपका इफेक्ट पड़ेगा नहीं। तो ऑप्शन नंबर बी विल बी योर राइट आंसर। याद रखिएगा गाइस, जब भी परमाणु क्रमांक 1 बढ़ेगा बोलेगा तो बीटा होगा। चलते हैं नेक्स्ट पे। निम्नलिखित में से किसमें ऋणात्मक आवेश होता है, अल्फा, बीटा, गामा, एक्सरे। तो ये तो याद हो गया होगा, किसमें ऋणावेशित आवेश होता है गाइस, बीटा किरणों में हमारा नेगेटिव चार्ज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन का समरूप कौन है, अल्फा, बीटा, गामा या हाइड्रोजन परमाणु। तो इलेक्ट्रॉन किसका, इलेक्ट्रॉन में नेगेटिव आवेश होता है और हमारा बीटा में भी क्या होता है, नेगेटिव होता है। तो ऑप्शन नंबर बी विल बी योर राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, समान ऊर्जा की अल्फा किरणों की तुलना में बीटा किरणों की भेदन क्षमता अधिक होती है, क्योंकि कह रहा है कि जो अल्फा किरणों की भेदन क्षमता है वो क्या है, तुलना में बीटा किरणों की भेदन क्षमता अधिक होती है, मतलब बीटा की अधिक होती है। पहले मैं आपको सीरीज बता दूं गाइस, देखिए गामा की सबसे ज़्यादा भेदन क्षमता होती है, फिर बीटा की होती है और उसके बाद सबसे कम किसकी होती है, अल्फा की। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है तो ये तो आप याद रख लीजिए, ठीक है, भेदन क्षमता का। अब हम पढ़ते हैं अपने इस क्वेश्चन में। देखिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट को अगर मैं पढ़ूँ तो क्या है, बीटा किरणें ऋणावेशित इलेक्ट्रॉनों की बनी होती हैं। ठीक है, बनी होती है। बीटा किरणों का द्रव्यमान नगण्य होने से उनका वेग अधिक होता है। अल्फा किरणें धनावेशित होती हैं तथा उन पर 2 मात्रक आवेश होता है। इलेक्ट्रॉन अभ्र, इलेक्ट्रॉन क्लाउड द्वारा बीटा किरणें प्रतिकर्षित होती हैं जबकि अल्फा किरणें आकर्षित होती हैं। तो गाइस जो रीजन है हमारा बीटा किरणों की भेदन क्षमता अधिक होने का, वो क्यों है, क्योंकि जो उनका द्रव्यमान होता है वो नगण्य होता है, उसकी वजह से क्या हो जाता है, उनका वेग अधिक हो जाता है। ठीक है, सिंपल सी बात है, जिनका क्या होगा, द्रव्यमान कम होगा तो वो इजीली क्या होंगे, उनको आप एक्सिलरेट कर सकते हो, उनका वेग क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो ऑप्शन नंबर बी विल बी योर राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बीटा किरण किस प्रकार के आवेश वहन करता है, शून्य आवेश, ऋणात्मक, धनात्मक या इनमें से कोई नहीं। तो गाइज बीटा है, वही क्वेश्चन देखिए आप देख रहे हैं, घुमा फिरा के वही पूछ रहा। तो बीटा किरण क्या होता है, उसमें ऋणात्मक होता है, नेगेटिव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। गामा किरणें उच्च ऊर्जा वाली विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं, उच्च ऊर्जा वाले इलेक्ट्रॉन होती हैं, निम्न ऊर्जा वाले इलेक्ट्रॉन होते हैं या फिर उच्च ऊर्जा वाले पॉजिट्रॉन होते हैं। तो गाइज मैंने अभी आपको गामा किरणों में पहला पॉइंट ही क्या बताया था कि जो हमारी गामा रेज होती है वो क्या होती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है, यानी विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं। तो क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए विल बी योर राइट। उच्च ऊर्जा क्यों होती है, जब उच्च ऊर्जा है तभी तो उनकी भेदन क्षमता क्या है, ज़्यादा है। तो ऑप्शन नंबर ए विल बी योर राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। गामा किरणें क्या होती हैं, बाहरी अंतरिक्ष से आने वाले आवेशित कण, बाहरी अंतरिक्ष से आने वाले अनावेशित उच्च ऊर्जा युक्त कण, रेडियो सक्रिय पदार्थों द्वारा उत्सर्जित उच्च ऊर्जा युक्त किरणें, रेडियो सक्रिय पदार्थों द्वारा उत्सर्जित अनावेशित कण। तो गाइज आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। रेडियो सक्रिय होती हैं और साथ में क्या होती है, उच्च ऊर्जा वाली किरणें होती है। तो ऑप्शन नंबर सी विल बी राइट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से किस किरण की भेदन क्षमता सबसे अधिक है। तो गाइज भेदन क्षमता का जब भी याद आएगा रखिएगा सीक्वेंस, गामा इज ग्रेटर देन बीटा इज ग्रेटर देन अल्फा। सबसे ज़्यादा गामा की और सबसे कम किसकी, अल्फा की। क्या पूछा है, सबसे अधिक पूछा है, तो सबसे अधिक के लिए ऑप्शन नंबर सी विल बी योर राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। गाइज अगर वीडियो पसंद आ रही है आपको, प्लीज़ आप लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस किरण की आयनन क्षमता सबसे कम होती है, अल्फा, बीटा, गामा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो गाइस जो आयनन क्षमता सबसे कम होती है वो किसकी होती है, हमारी गामा रेज की होती है। ठीक है, देखिए दो चीज़ें हैं, अगर भेदन क्षमता बोले तो गामा सबसे ज़्यादा,
अगर आयनन क्षमता बोले तो गामा सबसे कम हो जाएगा और अल्फा सबसे क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। तो ये चीज़ याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर सी विल बी योर राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट पे। निम्न में से किस किरण की आयनन क्षमता सबसे अधिक होती है? अल्फा किरणों की, बीटा किरणों की, गामा किरणों की, या इनमें से कोई नहीं? तो गाइज अभी मैंने बताया सबसे ज़्यादा आपकी जो आयनन क्षमता होती है, ठीक है, आयनाइजेशन वो होती है, पावर वो किसकी होती है, आपकी अल्फा किरणों की। ऑप्शन नंबर ए विल बी योर राइट आंसर। नेक्स्ट, समस्त रेडियो सक्रिय पदार्थ क्षय होने के पश्चात किसमें अंतिम रूप से बदल जाते हैं? कोरेंडम, सीसा, कैडमियम या फिर जस्ता? तो गाइज याद रखिएगा, अच्छा क्वेश्चन है। जब भी आपका रेडियो सक्रिय पदार्थ क्षय होगा, उसका डीके होगा, तो अंतिम जो रूप बनता है उसके बाद उसका क्या होता है, वो कैडमियम, लेड, ठीक है, शीशे में क्या होता है आपका, चेंज होता है। ऑप्शन नंबर बी विल बी योर राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्न में से किसकी भेदन क्षमता सबसे कम है? तो गाइज देखिए, भेदन क्षमता पूछिए लेकिन साथ में क्या है, सबसे कम। तो सबसे कम जो भेदन क्षमता होती है वो किसकी होती है, आपकी अल्फा रेज की। ऑप्शन नंबर ए विल बी योर राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट पे। किस रेडियो एक्टिव तत्व का नाम उसके खोजकर्ता के देश के नाम पर रखा गया? रेडियम, यूरेनियम, पोलोनियम या फिर पैलेडियम? तो गाइज जो हमारे खोजकर्ता के देश के नाम पर रखा गया था वो क्या था, आपका पोलोनियम। ऑप्शन नंबर सी विल बी योर राइट आंसर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एक रेडियोधर्मी पदार्थ नहीं है? आपको बताना है इनमें से कौन सा रेडियो एक्टिव सब्सटेंस नहीं है। यूरेनियम, रेडियम, प्लूटोनियम और सोडियम। तो गाइज देखिए, यूरेनियम होता ही है, रेडियम भी होता है, प्लूटोनियम भी होता है, पर सोडियम को तो कभी नहीं होता ना कि सोडियम को कहीं पे रख दो तो उससे अल्फा बीटा या गामा रेज निकलेंगी। फिर ऐसा होता तो फिर सोडियम के आसपास अगर कुछ भी रखते हो तो क्या हो जाता हो, ब्लैक हो जाता। तो ऑप्शन नंबर डी विल बी योर राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट पे। नाभिकीय विखंडन के दौरान श्रृंखला अभिक्रिया को नियंत्रित करने के लिए न्यूट्रॉन अवशोषण करने हेतु निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? बोरॉन, भारी पानी, यूरेनियम या फिर प्लूटोनियम? तो गाइज अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा। जब भी हमारी चैन रिएक्शन होती है, ठीक है, चैन रिएक्शन में कंट्रोल करने के लिए, किसको कंट्रोल करने के लिए, न्यूट्रॉन को, किसका यूज किया जाता है, बोरॉन का यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए विल बी योर राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन एक रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है? एस्टेनिन, फ्रांसियम, ट्राइटियम या फिर जर्कोनियम? तो गाइज आपका आंसर क्या हो जाएगा, जर्कोनियम। जर्कोनियम जो है वो क्या है, रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है। बाकी सारे के सारे एस्टेटिन, फ्रांसियम, ट्राइटियम, ये तीनों के तीनों क्या है, हमारे रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेडियो सक्रियता की इकाई है क्यूरी, ये गाइज बैकेरल होगा, ठीक है, बैकेरल, उसके बाद रदरफोर्ड और इनमें से सभी। तो गाइज अभी मैंने बताया आपको 3 वैज्ञानिकों का नाम आता है, मैडम क्यूरी का नाम आता है, उसके बाद हेनरी बैकरल का नाम आता है और रदरफोर्ड का नाम आता है। तो इन्हीं के नाम पर इनकी क्या दी गई, यूनिट्स भी दी गई। क्यूरी भी बोला जाता है यूनिट में, बैकरल भी आती है और रदरफोर्ड भी आता है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एक कण के उत्सर्जन से परमाणु संख्या तथा परमाणु द्रव्यमान में क्या परिवर्तन होता है? तो गाइज एक अल्फा कण की बात चल रही है यहाँ पे, ठीक है, एक बीटा कण की, यहाँ पे कर दीजिए बीटा कण, ठीक है, मतलब कोई नाभिक है उससे बीटा कण का क्या हो रहा है, उत्सर्जन हो रहा है। तो उसमें क्या चेंज आएगा? तो देखिए, परमाणु क्रमांक में 1 की वृद्धि और परमाणु द्रव्यमान अपरिवर्तित, परमाणु क्रमांक में 1 की कमी व परमाणु द्रव्यमान अपरिवर्तित, परमाणु क्रमांक अपरिवर्तित और परमाणु द्रव्यमान में 1 की वृद्धि। तो गाइस देखिए, बीटा की सिंपल में बात करूँ, बीटा में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन होता है ना, यही बोला था मैंने, नेगेटिव चार्ज होता है, मतलब -1 चार्ज होगा। और माइनस का मतलब क्या हो गया, उसमें 1 इलेक्ट्रॉन आ गया। अगर 1 इलेक्ट्रॉन आ गया तो उसका परमाणु क्रमांक 1 बढ़ जाएगा, ठीक है, एटॉमिक नंबर 1 बढ़ जाएगा। तो परमाणु क्रमांक में 1 की वृद्धि तो होगी, 1 की कमी नहीं हो सकती, परमाणु क्रमांक अपरिवर्तित नहीं रह सकता। ये तो ऑप्शन सारे के सारे वैसे ही गलत हो गए, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अब एक बार मास की बात भी कर लेते हैं। मास क्या माना जाता है गाइस, जो बीटा रेज का हमारा मास होता है वो नेग्लिजिबल माना जाता है, ठीक है। परमाणु द्रव्यमान में क्या होता है, कोई भी चेंजेस नहीं आता है। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, आपका राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एक डैश कण, मतलब ये यहाँ पर है गाइज अल्फा कण, एक अल्फा कण के उत्सर्जन से परमाणु क्रमांक और परमाणु द्रव्यमान में क्या परिवर्तन होता है, ठीक है। अगर हमारा क्या है, अल्फा कण का उत्सर्जन हो रहा है, तो देखिए जब अल्फा कण का उत्सर्जन होगा, अल्फा कण होते क्या है, सबसे पहले ये समझिए, मैंने क्या बताया आपको, He+2 होता है। अब +2 का मतलब क्या है, उसमें से 2 इलेक्ट्रॉन चले गए। जब 2 इलेक्ट्रॉन चले गए तो उसके जो एटॉमिक नंबर है उसमें कितने की कमी आ गई, 2 की कमी आ गई ना। तो देखिए 1 की वृद्धि,
नहीं हो सकती, 1 की कमी नहीं हो सकती, 2 की कमी बिल्कुल सही ये हो सकता है, 2 परमाणु क्रमांक में 2 तथा परमाणु द्रव्यमान में 4 की कमी। तो देखिए या तो होगा ऑप्शन नंबर 2 या फिर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका गाइज सी या फिर डी। अब देखिए 4 की क्या होगी, वृद्धि तो हो नहीं सकती, क्यों? क्योंकि उसमें क्या हुआ है, 2 का क्या हुआ है, पॉजिटिव आएंगे हैं, और साथ में ही जब 2 आपके क्या चले गए, इलेक्ट्रॉन चले गए, तो उनका मास भी तो कुछ चला गया होगा ना। तो क्या हो जाएगा, परमाणु क्रमांक में तो 2 की कमी हो जाएगी और परमाणु द्रव्यमान में कितने की कमी हो जाएगी, 4 की कमी हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा गाइज, राइट हो जाएगा। तो याद रखिएगा जब बीटा की बात आएगी, मैं रिवाइज करवा दे रहा हूँ, बीटा की बात आएगी तो परमाणु क्रमांक में 1 की कमी हो जाएगी और द्रव्यमान में कोई भी परिवर्तन नहीं आएगा, 0 परिवर्तन। जब अल्फा की बात करोगे तो अल्फा में क्या हो जाएगा, परमाणु क्रमांक एटॉमिक नंबर में आपका 2 का चेंजेस आएगा, 2 की कमी, और मास नंबर में आपका क्या आ जाएगा, 4 का रिडक्शन हो जाएगा। तो ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। तो गाइज ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं न्यू वीडियो सीरीज के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक यू, हैव अ गुड डे।